अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हैं कि आप सब ठीक होंगे। आज हम बनाने लगे हैं वेजिटेबल सवैयाँ और आप लोगों को भी दिखाते हैं इसमें क्या क्या चीज़ें डलेंगी। सबसे पहले मेरे पास प्याज, जो मैंने एक प्याज बड़े साइज़ का काट लिया है, और फिर मेरे पास होंगी सवैयाँ। एक पैकेट मैंने पूरा सवैयों का लिया। आपकी मर्ज़ी, आप पास्ता भी ले सकते हैं, पास्ता सवैयाँ भी ले सकते हैं। और ये मेरे पास थोड़ी सी बंद गोभी, एक शिमला मिर्च और 2 से 3 गाजर और 2 टमाटर मेरे पास। और ये मेरे पास हरी मिर्चें बारीक नहीं काटी। जब बच्चों ने खानी है तो बारीक नहीं काटनी चाहिए, ऐसे काटनी चाहिए स्लाइस में। मैंने स्लाइस में काटी है। और ये मेरे पास है नम मसालों में है मेरे पास अजीना मोटो, और ये मेरे पास काली मिर्चें, 1 चम्मच काली मिर्चें, 1 चम्मच अजीना मोटो, और आधा चम्मच से भी थोड़ा सा कम मैंने लिया है, चाय वाला आधा चम्मच में लिया है कुटी हुई मिर्चें। और एक मेरे पास है जी चिकन क्यूब्स, और ये लहसुन मैंने चॉप कर लिया है। तकरीबन 4 से 5 कलियां मैंने लहसुन की चॉप कर ली। ये मेरे पास है लहसुन, 6 से 7 मैंने कलियां लहसुन की ले ली थी, और 1 से 1.5 इंच का मैंने अदरक का टुकड़ा चॉप किया है। इसको मैंने वो नहीं किया, पीसा नहीं है, इसको चॉप कर लिया था, कद्दूकश कर लिया था मैंने इसको। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं सबसे पहले। और मैंने इधर पानी डाल के रखा हुआ है कढ़ाई में। पानी को बॉईल करना है हमने। इसके अंदर मैं डालूंगी तकरीबन 1 से 1.5 चम्मच ऑयल का डाल देंगे हम इसके अंदर, क्योंकि हमारी सवैयाँ जो हमने बॉईल करनी है, सवैयाँ हमारी चिपके नहीं। और इसी के साथ हम इसके अंदर डालेंगे नमक। इसी में हम डाल देंगे आधा चम्मच नमक का डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे, बस आधा चम्मच नमक का डाल के इसको हम ढक देंगे। ये बॉईल हो जाएगा पानी इतनी देर में, और पानी बॉईल होगा उतनी देर में हम इधर सब्जियों को पका लेंगे। चलें, इसको बॉईल हो देते हैं अभी। इसको ढक देते हैं तकरीबन 3 से 4 मिनट के लिए, अभी पानी बॉईल हो जाएगा हमारा। इधर हम रखेंगे, कढ़ाई रख लेते हैं सब्जियों को। फ्रेंड्स, इधर मैंने ये कढ़ाई रख ली है, इसके ऊपर हम चूल्हे के ऊपर कढ़ाई रख ली और चूल्हा जला लिया मैंने। इसके अंदर डालूंगी मैं ऑयल। सबसे पहले ऑयल डालूंगी इसमें, बस ऑयल इसमें बहुत कम जाएगा क्योंकि सवैयों में इतना ऑयल नहीं जाता। इधर हमने तकरीबन 1 कप का चौथा हिस्सा मैंने ऑयल का ले लिया, इसके अंदर डाल दिया मैंने। और इसके साथ ही हम प्याज डाल देंगे। जितने में ऑयल गर्म होगा तो प्याज भी हमारे फ्राई हो जाएंगे। हमने प्याज बस लाइट से फ्राई करने हैं, ज़्यादा नहीं इसको हमने पकाना। इसको हम रख देते हैं पकने के लिए। अगर आपको पास्ता सवैयाँ पसंद है तो आप पास्ता भी ले सकते हैं, वो भी बहुत अच्छी लगती हैं। लेकिन मेरे पास जो अवेलेबल थी मैंने वही बना रही हूँ मैं तो। और चिकन के बगैर बना रही हूँ, चिकन नहीं डाल रही मैं इसके अंदर। तो चिकन बच्चों को इतना पसंद नहीं है, हमारे घर में चिकन नहीं इतना खाया। फ्रेंड्स, हमारा पानी गर्म हो चुका है, ये देखें। इसके अंदर हम डाल देंगे सवैयाँ। सवैयों को हमने बॉईल करना है। इसको हम हिला लेंगे। ये भी 2-3 मिनट में रेडी हो जाएंगी हमारी सवैयाँ जो है। इधर हमारे प्याज भी ब्राउन होने वाले, बस लाइट से करने होंगे। ये बस हमारी जो सवैयाँ और साथ के साथ ही ये देखें, इसको ज़्यादा टाइम नहीं लगता। जब हम नमक और पानी डाल दें इसके अंदर फ़ौरन से बॉईल आ जाता है इसको। और इसमें ये देखिए हमारी सवैयाँ पकती हैं। बस प्याज हम बिल्कुल लाइट लाइट ब्राउन होना स्टार्ट हो गया। इसी के साथ हम डाल देंगे बंद गोभी डाल देंगे। बंद गोभी इसी के साथ, क्योंकि इसको हमने ज़्यादा पकाना नहीं है, इनको बस लाइट साइड इनमें थोड़ा सा क्रंच रहना चाहिए। जैसे थोड़ी थोड़ी कच्ची होती है ना बंद गोभी या शिमला मिर्च, इनको हमें ज़्यादा नहीं पकाना। इसके साथ मैं गाजर डाल दूँगी। गाजर में मैंने 3 गाजर ली, इनको हम थोड़ा सा पकाएंगे। बिल्कुल लो फ्लेम पे मैंने बना ली इसे, ज़्यादा तेज नहीं की यहाँ। हमारी सवैयाँ तो बिल्कुल रेडी हो चुकी हैं कि मैंने ऑयल डाला था, उसकी वजह से ये चिपक नहीं रही है, ये अलग लग रही है। चलिए इसको हम निकाल लेते हैं। इसको निकालते हैं, पानी इसमें निकाल देते हैं। और सवैयाँ अपनी देर में थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाएंगी हमारी। ये बंद गोभी और गाजर थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाए, उसके बाद इसमें बाकी चीज़ें।
फ्रेंड ये देखिए हमारी सेवइयां जो बिल्कुल मैंने इसको उतार के छान दिया, पानी निकाल दिया इसके अंदर से। तो देखिए बिल्कुल अलग अलग है। ऑयल डाल के आप लोग जब भी बनाएं ऑयल डाल के ही इसको बॉईल करें। और इसी के साथ हम डाल दें शिमला मिर्च। शिमला मिर्च भी डाल दें इसके अंदर, एक कटी हुई शिमला मिर्च वाली। और इसी के साथ में टमाटर भी डाल देंगे, टमाटर भी सॉफ्ट हो जाए साथ ही। ये मैंने टमाटर भी डाल दिए साथ। माशाल्लाह सब्जियां कितनी अच्छी लग रही हैं, ग्रीन रेड वाइट। इसी के साथ हम मसाले वगैरह डाल। फ्रेंड ये मैंने अदरक लहसुन जो है वो भी डाल दी इसी के साथ। हमने अदरक और लहसुन का चॉप किया हुआ था मैंने, लहसुन और अदरक वो भी डाल दी। इसके साथ में मसाले वगैरह जो मेरे पास पड़े हैं वो भी ऐड कर देती हूँ। हमारी जो सब्जियाँ वो सॉफ्ट हो चुकी हैं। मैंने लहसुन अदरक डाला था वो भी थोड़ा सा हो गया था अंदर सॉफ्ट। ये मेरे पास है चिली फ्लेक्स, जो मैंने कुटी हुई मिर्ची हैं वो थोड़ी सी ली हैं, बिल्कुल थोड़ी सी, ज़्यादा स्पाइसी नहीं बनाना मैंने इसको। हरी मिर्ची भी डाल दी ना इसलिए। ये मेरे पास 1 चम्मच काली मिर्च का पाउडर, आधा चम्मच अजीना मोटा। ये एक ही मेरे पास क्यूब्स डालूंगी इसके अंदर। चिकन क्यूब्स एक डाल दूँगी इसके अंदर। इसको हमने अच्छी तरह पकाना है। और सॉस वगैरह है वो भी डाल दूँगी इसके अंदर, खाना जल्दी के लिए। ये मेरे पास सॉस, ये मेरे पास सोया सॉस है। विनीगर भी डाल सकते हैं आप। ये मेरे पास 2 चम्मच में सोया सॉस डाल दी इसके अंदर। ये 1 चम्मच मेरे पास चिली सॉस, ये मेरे पास 2 चम्मच पूरा मैंने चिली सॉस डाल। फ्रेंड्स अगर आप लोग चिकन नहीं डालें तो चिकन क्यूब जरूर डालें, क्योंकि चिकन का फ्लेवर। और सोया सॉस और इसके अंदर मैंने चिली सॉस, बस ये चीज़ें डाली हैं। और स्पाइसी जो मसाले वगैरह वो भी मैंने बहुत कम डाले हैं, क्योंकि बच्चे खाएंगे तो, ये बच्चों ने खाना तो बहुत कम डालें, क्योंकि बच्चे नहीं खाते ना, तो ऐसी चीज़ बच्चों को पसंद होती है। तो अब इसको हमने इसी के अंदर में मेरे पास सब्ज़ मिर्चें जो मैंने स्लाइस में काटी हुई थी, मैंने तकरीबन 6 से 7 सब्ज़ मिर्चें स्लाइस में काटी है वो डाल दी। और इसको हम अच्छी तरह ढक के भी थोड़ी देर पकाएंगे 2 मिनट के लिए, कि जो सब्जियां हैं, गाजर और जो शिमला मिर्च है थोड़ा सा वो सॉफ्ट हो जाए। फिर हम इसके अंदर सेवइयाँ ऐड कर देंगे। तकरीबन 2 से 3 मिनट के लिए इसको मैंने ढक के, इसकी सब्जियां थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाएंगी, हम इसके अंदर सेवइयाँ वगैरह ऐड कर देंगे। फ्रेंड्स ये हमारी जो सब्जियां वो सॉफ्ट होती है, देखिए माशाल्लाह कितनी अच्छी बन रही है माशाल्लाह। और इसी के अंदर हम सेवइयाँ ऐड कर देंगे। ये देखिए इसी तरह हम इसको मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करना थोड़ा सा वो होगा। इसमें इसको अच्छी तरह हमें मिक्स करना है इसको, क्योंकि आप चाहें तो स्पून भी ले सकते हैं, लेकिन मैं इसको नॉन स्टिक के लिए है ना, मैंने कहा नॉन स्टिक के साथ हम नॉन स्टिक चमचे से ही काम करें तो बेहतर है। फ्रेंड्स हमारी वेजिटेबल सेवइयाँ रेडी हैं और आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगी, आप लोग ट्राई कीजिएगा। और हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। मेरे चैनल का नाम है आर फैमिली ब्लॉग, और मैं आप लोगों को मिलूंगी नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।